बनाने जा रहे हैं सूजी की मठरी। तो इसके लिए हम सामग्री देख लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए 2 कप सूजी बारीक वाली। इसके अलावा मोयन के लिए हमें थोड़ा सा ऑयल चाहिए। 1 टीस्पून हमें अजवाइन चाहिए। 2 हरी मिर्च बारीक कटी हुई, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो लें या ना लें। ये 8 से 10 काली मिर्च कुटी हुई, स्वादानुसार नमक और थोड़ा सा गुनगुना पानी गूंदने के लिए आटे को। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। अब इसमें हम बारी बारी से सारी सामग्री ऐड कर देंगे। सबसे पहले हम इसमें मोयन के लिए ऑयल ऐड करेंगे, फिर इसमें हम अजवाइन, हरी मिर्च, काली मिर्च कुटी हुई और नमक स्वाद के अनुसार डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस मठरी को बनाने के लिए बारीक सूजी ही इस्तेमाल करें, और अगर आपको बारीक सूजी नहीं मिलती है और अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो उसमें हाफ कप मैदा भी ऐड कर लें। ये देखिए, मोयन डालने के बाद ऐसा हमें थोड़ा पकड़ में आना चाहिए मुट्ठी में। तो इसके बाद हम इसमें गर्म पानी डालकर, जो थोड़ा गुनगुना है, उसे डालकर एक मुलायम आटा गूंद लेंगे। जनरली मठरी का आटा हमें सख्त गूंदना होता है, लेकिन इसको हम थोड़ा सा मुलायम इसलिए रखेंगे क्योंकि सूजी खुद ही पानी को एब्जॉर्ब करके सख्त हो जाएगी। आटे को 5 मिनट तक लगभग हमें ऐसे ही मसल के गूंदना है और एकदम ही इसको चिकना आटा गूंदना है, थोड़ा सॉफ्ट। ये देखिए दोस्तों, 20 मिनट हो चुके हैं और हमारा ये सूजी का जो आटा हमने गूंदा था एकदम फूल कर अच्छी तरह से रेडी है। तो चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। ऐसे आटे को तोड़ लेंगे और ऐसा हम इसको लंबा बेलनाकार कर लेंगे और इसमें से हम छोटी छोटी लोई, एक रोटी की लोई जितनी बड़ी या उससे छोटी अगर आप बनाना चाहें तो छोटी, इतनी बड़ी बड़ी लोई हम काट के रख लेंगे। देखिए दोस्तों, इस टाइप से हम आटे की लोई बना के रख लेंगे। अब हम चकले पे एक लोई को रख के ऐसे प्रेस करेंगे और इसको बेलन से थोड़ा सा बेल देंगे। इसको इस प्रकार से बेल लेंगे। थोड़ा सा हमें इसे मोटा ही रखना है। इसको थोड़ा मोटा बेल लिया है मैंने। अब इसको मैं क्या करूँगी कि कुकी कटर से कट कर लूँगी। आप चाहें तो किसी ढक्कन से कट कर लें या बिना कट किए हुए भी आप इसको तल सकते हैं। अब हम इस बेले हुए पोर्शन को फॉक की सहायता से ऐसे छेद कर देंगे। चारों तरफ इसको ऐसे फॉक से छेद कर देना है, दोनों साइड से ही, ताकि ये तेल में फूले नहीं। क्योंकि अगर मठरी फूल जाएगी तो वो खस्ता नहीं बनेगी, कुरकुरी नहीं बनेगी। तो इसलिए हमें ज़रूर ध्यान रखना है कि सारे बेले हुए पार्ट को हमें इस तरह से छेद कर लेना है फॉक की सहायता से। सारा अब हम इस तरह बना के प्लेट में लगा लेते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप इसको किसी ढक्कन से या कुकी कटर से काटें, आप इस शेप में भी इसको बेल के सिर्फ रेडी कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें कि इसको फॉक की सहायता से दोनों साइड से छेद करना बहुत ज़रूरी है। ये एक ज़रूरी स्टेप है जो आपको फॉलो करना ही है मठरी बनाने के लिए। ये देखिए, कुछ इस तरह से मठरी को बेल के और फोक से छेद करके दोनों तरफ से तैयार कर लेना है। और फिर अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। एक कढ़ाई ले लिया है, उसमें फ्राई करने के लिए तेल थोड़ा ज़्यादा लेंगे। तेल गरम कर लिया है मैंने और फ्लेम को लो मीडियम रखना है। उसी पे हमें इसको तलना है, तेज़ आंच पे नहीं तलना है, क्योंकि ये थिकनेस में थोड़ा ज़्यादा होता है। तो अगर हम तेज़ आंच पे इसको तलेंगे तो ये जल जाएगा और अंदर से कच्चा ही रह जाएगा, इसलिए इसको लो मीडियम आंच पे ही तलेंगे। तेल गरम हो चुका है, तो इस स्टेप पे हम क्या करेंगे कि एक एक करके हम इसमें मठरी जितनी कि इस तेल में आ जाए उतनी हम इसमें ड्रॉप कर देंगे। ये देखिए, मैंने इसमें ड्रॉप कर दिए हैं। अब इसको हल्का सा पकने देंगे नीचे से, फिर इसको पलट देंगे। अब इसको हम थोड़ा सा पलट लेंगे। नीचे से हल्का सा पक गया है, तो अब इसको हम सारी मठरी को पलट लेंगे और ऐसे ही पलट पलट के इसको कुरकुरी होने तक पकाएंगे दोनों साइड से। ये देखिए, कुछ इस तरह से मठरी को तलना है, इतना कुरकुरा हमें दिखना चाहिए। अब ये बनकर तैयार है, तो इसे हम प्लेट में निकाल देते हैं और फिर मैं आपको प्लेटिंग करके दिखाती हूँ। दोस्तों, गर्मा गर्म सूजी की मठरी बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे आप इवनिंग स्नैक्स के रूप में खा सकते हैं, मेहमानों को भी परोस सकते हैं। बहुत ही आनंद आएगा। चाय बनाइए और इस मठरी को बनाकर इसके स्वाद का आनंद लीजिए। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और मेरे वीडियोज़ को लाइक भी ज़रूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।